और एक संडे का राइड आ गया। तो आज का राइड ब्रेकफास्ट स्पॉन्सर्ड राइड है। गो गैरेज करके एक सर्विस सेंटर है वाकड़ में, वो लोग स्पॉन्सर कर रहे। तो पूना में रेड अलर्ट भी है और बहुत बारिश हो रहा है। तो आज GoPro का इस्तेमाल नहीं करेंगे, इंस्टा से काम चलाएंगे। ज़्यादा उछल कूद नहीं करेंगे आज। तो कामशेट और लोनावाला के पास जाएंगे, तो ब्रेकफास्ट करेंगे और वापस आएंगे। बारिश चालू है कंटिन्यूस, तो अभी रेन गियर वगैरह पहन के चलते हैं। तो मीटअप पॉइंट वहीं है वाकड़ में, गो गैरेज सर्विस सेंटर के पास। तो चलिए वार्म अप करते हैं और निकलते हैं। आज का लाइनअप दिखा देते हैं। आज का लाइनअप देख सकते हैं, टोटल 40 राइडर्स हैं आज। बहुत सारे हिमालयंस हैं। KTM भी है बहुत सारा। गुड मॉर्निंग। आज के राइड में ये स्पेशल राइड है क्योंकि दिस इज एन राइड में वी आर इन कोलैबोरेशन विद गो गराज एंड मोटूर। तो गो गराज के को फाउंडर है हमारे साथ। तो पूरी टीम की वहाँ पे हम जहाँ पे लोकेशन पे जाएंगे वहाँ पे इंट्रोड्यूस करवाएंगे सब लोग को। पैरेलली वी हैव मोटूर टीम विद अस आल्सो। सो आज का राइड बहुत छोटा है, ऑन एन एवरेज कुछ 100 किलोमीटर की राइड है। So now our plan is हम यहाँ से निकलेंगे। there is a refreshment arrangement that है होटल सह्याद्री, जो कि हमारे मेन लोकेशन से तकरीबन 3 किलोमीटर की दूरी पे, मतलब पहले होटल लगेगा।
है और भयंकर बारिश हो रही है। अभी हम ब्रेकफास्ट के लिए रुके हैं यहाँ पे। got a body like a model. You got a body that you always find. Open up a bottle, and baby you can have whatever you want. You taste so sweet, I can't help myself.